हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज है दुर्गाष्टमी और मैं आज कुछ नहीं भरी हूँ, मैं कल भरूँगी। तो मैं अपनी मम्मी के आई हूँ और आप देख सकते हो। और यहाँ आई हूँ क्योंकि यहाँ हमारी कन्या और बड्डू खाएगा, तो मैं अपने बेटे को ले आई हूँ बड्डू के लिए। तो मैं दिखाती हूँ आप लोग को। देखिए, यहाँ कुंवारी कन्या और बड्डू की बुराई हो रही है। देखिए मेरी मम्मी, बस एक ही कुमारी कन्या है मम्मी, देख सकते हैं। मेरी मम्मी खिलाती है अष्टमी को। कन्या बख्खू अपना तेज है एकदम ना, बटुक भी। बस एक ही कन्या और नहीं ना, एक तुम ही है, नहीं कोई आया। देख सकते हो, ये देखिए माता रानी को कोई समय पड़ रहा है। यहाँ तुम्हारी कन्या खिलाई जाती है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।